आज की इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Oppo Reno 13 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल पर बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल पर बात करते समय आवाज़ नहीं आ रही है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, मे बी 10 से 15 सेकेंड तक ये सर्चिंग ले सकता है। फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे ये सेलेक्ट हो जाएगा। साथ ही साथ ऑटो सेलेक्ट आपने जो ऑफ किया है तो उसे जो है वो ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पे बात करते समय आवाज़ आने लगेगी।